सेकेंड हैंड गाड़ी वाले लेने वालों के लिए मैं 5 चीज़ें ऐसी बताता हूँ जो गाड़ी लेने वालों को खास ध्यान रखनी चाहिए। सबसे पहले यहाँ पर आप आके देखो, यहाँ पर एक ये रिबिन को आपको नीचे करना है। ये स्पॉट किया हुआ है कंपनी का, ये स्पॉट आपको दिख रहा है। अगर ये स्पॉट नहीं है और यहाँ पर वेल्डिंग है तो समझ लो गाड़ी एक्सीडेंट है। दूसरा, आपको यहाँ पर आना है और ये गाड़ी का इंचीज़ है, ये इंचीज़ का कलर और ये बॉनेट का कलर सेम होना चाहिए। अगर ये सेम नहीं है तो समझना आगे से एक्सीडेंट है। और चौथी बात, आपको गाड़ी चालू करना है। आप गाड़ी चालू करोगे फिर आपको ये स्टिक दिया हुआ है, ये स्टिक को आप ऊपर करोगे। अगर यहाँ से धुआं और ऑयल का स्प्रेड हो रहा है, ऑयल निकल रहा है, तो समझ लेना इंजन में खर्चा है। ये गाड़ी में हाथ नहीं डालना।